आज अपन ने पीसी बिल्ड किया है 35800 का, और इसमें अपन ने कंपोनेंट्स यूज किया है i5 12400F, और इसमें अपन ने बोर्ड पेयर किया है Asus का H610 MED4, और इसमें अपन ने 8GB रैम और 512GB की NVMe SSD भी यूज किया है, और इसमें ग्राफिक कार्ड अपन ने यूज किया है RX 6500 XT ग्राफिक कार्ड 4GB का वेरिएंट है, और इसमें अपन ने SMPS यूज किया है कूलर मास्टर की तरफ से आता है 550 वाट 80+ ब्रॉन्ज SMPS, और इसमें 5 ARGB फैंस के कैबिनेट रहेगा। ये टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग रहेगी 35,800 ऑल इंक्लूसिव ऑफ GST। थैंक यू।